क्या आप भी इस प्रकार की साउंड सिस्टम लेना चाहते हैं छोटा सा? तो उससे पहले आप रिव्यू ले लीजिए, उसके बाद में साउंड सिस्टम ले लेना। तो चलिए सबसे पहले इसका साउंड क्वालिटी सुन लेते हैं कैसा है, उसके साथ साथ इसका प्लस पॉइंट और माइनस पॉइंट भी जान लेते हैं, इसको क्यों लेना चाहिए और क्यों नहीं लेना चाहिए। मैंने ब्लूटूथ से इस साउंड को कनेक्ट कर लिया है और चलिए इसका साउंड क्वालिटी सुनते हैं। बिल्कुल ये होम थिएटर जैसा बजता है दोस्तों। मैंने इसे सीढ़ी के नीचे वाले ताखे पे रख दिया है जहाँ किचन बना रहता है। तो चलिए अब इसको बजाकर चेक करते हैं। तो ये मैंने बजा दिया है। अब इसका साउंड क्वालिटी सुनिए, और तगड़ा हो गया पहले से। 1500 प्रीलोड।